हर हर महादेव, नमस्कार। देखिए आज हम अभी गया स्टेशन में हैं। देखिए गया स्टेशन का सीन दिखा रहे हैं। देखिए ये देखिए एक पेड़ है, इस पेड़ पे देखिए कितना पंछी है। देखिए जितना पत्ता दिख रहा है उससे ज़्यादा पंछी दिख रहा है। देखिए हमें वीडियो बना रहे हैं गया स्टेशन का। बहुत ये अनोखा चीज़ है क्योंकि चिड़िया इतना आप 100 जगह घूमेंगे ना तो हाँ एक जगह ऐसा मिलेगा। ये पक्षी कितना उड़ रहा है। गया से चलकर पटना को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आई। ट्रेन नंबर 02749 गया to पटना has arrived on platform number 5। नदिया पार ये देखिए यहाँ का एक अद्भुत ही नज़ारा है। कितने हजार पक्षी हैं। यहाँ पे डेली इतना चिड़िया रहता है ना।
लाइटिंग कर देगा। कितना सुंदर लग रहा है जो, इसीलिए हम इसका वीडियो बना रहे हैं, इसको यूट्यूब पर डालेंगे। ये देखिए, कम से कम तो 10,000 से 20,000 चिड़िया होंगे यहाँ पे। देखिए, जितना पत्ता नहीं है उससे ज़्यादा चिड़िया हैं। कुछ अद्भुत ही नज़ारा है। ये गया स्टेशन का है। देखिए, ये चहचहाहट जो सुन रहे हैं ना, ये चिड़िया का आवाज़ है। ये आप 1000 जगह भी ऐसा घूमेंगे ना तो आपको एक जगह ऐसा दिखने को मिलेगा। इतना आवाज़, इतना चिड़िया। ये यहाँ पे एक मंदिर है, ये बजरंगबली का मंदिर है। चलिए, धन्यवाद।